टुडे वी डिस्कस अबाउट वन अ वेरी पॉपुलर मेथड ऑफ द एक्सट्रैक्शन ऑफ नेमाटोड्स. सो दिस मेथड इज नोन एज द बेयरमैन फनल टेक्निक. सो दिस इज बेसिकली दिस इज द फनल टेक्निक. ओके, दिस इज द फनल टेक्निक इन विच एक्चुअली बेसिकली इट इज अ फनल टेक्निक अटैच विद अ रबर ट्यूब. Yes, this is the funnel attached with the rubber tube and there is a clamp. Okay, so this whole assembly, it class chalu chhe mari. जो पड़ से क्या मैंने आप ही नहीं तुम्हें 5-10 मिनट पछी आओ. सॉरी. सो बेसिकली दिस इज द फनल टेक्निक अटैच विद द रबर ट्यूब एंड देर इज वन स्टैंड. ओके, सो दिस इज द बेयरमैन फनल टेक्निक. दिस इज द फनल okay attached with the one rubber tube. And this assembly is assembled on a stand. Okay, so this is the method of the Behrman, and he gave this method in 1917. The scientist Behrman first time given this method. Okay, so that's why this method is known as the Behrman funnel technique. Okay, so at that time this whole assembly filled with the water. Okay, and whatever the soil and whatever the planting material from where you want to extract the nematodes, you just put into the cotton bag. Okay, and then put it into this particular funnel technique. What will happen, whatever the nematode present in this particular cotton bag, and they can come out due to the water, because nematodes are attracts towards the water. So all nematode will come out from this cotton bag, and due to this the gravitational force, the all nematode will settle down at the bottom. So next day you can open this clamp and collect the nematode from the water. So thereafter this cotton bag will replaced by the one aluminium wire gauze and tissue paper. Okay, this cotton bag is replaced by a aluminium wire gauze, and then a one tissue paper put on the tissue paper. And then after, just put this soil or the planting material for the extraction of nematodes. So whatever the nematode, active nematodes present in the top of the tissue paper, they can come down through the tissue paper, and then they settle down at the bottom, and next day you can collect these all the nematodes. So this is very simplest technique which was given by the Behrman. Then some modifications लोगों ने इसके बाद में इसके अंदर कुछ modifications किए according to their
जैसा उनको लगा उस हिसाब से उन्होंने इसके अंदर मॉडिफिकेशंस किए। क्या मॉडिफिकेशंस किए कि जो ये पर्टिकुलर पूरी असेंबली है, दिस असेंबली विल दी रिप्लेस्ड बाय अ पेट्रीडिस और ट्रे। सो जिसको जैसा लगा उसने उस हिसाब से इसको चेंज किया। जैसे देखिए किसी ने इसको सम ऑफ द पीपल्स आर यूजिंग पेट्रीडिस। सो ये जो वायर मेस था इसको इस पेट्रीडिस के ऊपर रख दिया। ओके एंड देन पुट अ टिश्यू पेपर एंड देन पुट दिस सैंपल। सो दिस विल बी द मॉडिफाइड ट्रे मेथड और मॉडिफाइड पेट्रीडिस मेथड और मॉडिफाइड बियरमैन फनल टेक्निक। ओके सो डिफरेंट नेम्स आर देयर, मॉडिफाइड बियरमैन फनल टेक्निक। ओके सो अकॉर्डिंग टू दैट पीपल्स आर यूजिंग दिस मटेरियल एंड दे आर यूजिंग दिस मैथड फॉर एक्सट्रैक्शन ऑफ नेमेटोड्स। ओके किसी ने ट्रे को काम में लिया लाइक दैट। And then tray filled with the water, then put a wire mesh, then put a tissue paper, and then put the soil sample. What is the role of this mesh? So it will be supporting the tissue paper so that the tissue paper should not be फट नहीं और उससे soil जो है नीचे नहीं चली जाए। इस वजह से हम aluminium wire gauge लेते हैं। Why we are taking aluminium wire gauge? Because पानी के टच में रहेगी, iron mesh लोगे तो rust लग जाएगी। तो simple technique है, इसमें कोई rocket science नहीं है। आपने tissue पानी से भरा हुआ tray है, उसके ऊपर एक aluminium की wire gauge रखी है इस तरीके की, ठीक है। अब एल्यूमिनियम की वायर गैस को आप सेप भी दे सकते हो, रस्ट फ्री है और इजीली हैंडल आप कर सकते हो इसको। आपको थोड़ा सा इसमें डीप सेप देना है तो वो भी दे सकते हो, इस तरीके से देख पा रहे होंगे आप। तो इस तरीके से इसको डीप दिया, फिर इसके ऊपर एक वन लेयर टिश्यू पेपर का रख दिया आपने इस तरीके से। ओके ये टिश्यू पेपर हो गया वन, एक लेयर ले लिया आपने टिश्यू पेपर का। देन सॉइल सैंपल इसके ऊपर रख दिया, इस ट्रे के अंदर पानी रख दिया, उसके बाद में इसको रख दिया और फिर इसके ऊपर आपने सॉइल सैंपल रखकर आफ्टर 24 आवर यू कैन गेट दी नेमेटोड्स। बट टिश्यू पेपर का क्या काम है फर्स्ट देख लेते हैं सबका क्या क्या रोल है। टिश्यू पेपर विल सेपरेट दी सॉइल फ्रॉम दी वाटर। ओके एंड नेमेटोड कैन इजीली पेनिट्रेट और इसके अंदर से निकल के पानी में चले जाते हैं इजीली, इसलिए हम इसमें टिश्यू पेपर काम में लेते हैं। और वन टाइम यूज़ करने के बाद में इसको आप नेक्स्ट टाइम इसको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, बट ट्रे और ये तो आपके काम में आ जाते हैं बार बार, आप जितना भी टाइम में काम में लें। ओके मेरिट एंड डीमेरिट्स, तो देर इज नो एनी मीन्स स्किल्ड पर्सन रिक्वायर्ड। कोई भी आदमी, आप स्किल पर्सन की जरूरत नहीं है, आप किसी को भी एक बार समझा देंगे तो वो इस तरीके से सॉइल सैंपल को रख लेगा और उसके साथ में वो इस मेथड से नेक्स्ट डे जो है इसमें से निमाटोड कलेक्ट करके दे देगा। तो देर इज नो स्किल रिक्वायर्ड फॉर दिस पर्टिकुलर द एक्सट्रैक्शन ऑफ निमाटोड्स। ओके सेकेंड थिंग, निमाटोड जो है इसमें से निकालना इजी है बट इट विल टेक 24 आवर, एटलीस्ट 24 आवर्स, बिकॉज जो है इसमें से जो निमाटोड 24 आवर्स लगेंगे तब तक आपको वेट करने पड़ेगा। इस क्विक रिजल्ट नहीं है, आपको आज का आज सैंपल अभी का भी देखना है तो यू कैन गो विद दी अदर मेथड्स लाइक कॉप सेविंग डिकेंडिंग टेक्निक, सेंट्रीफ्यूगेशन फ्लोटेशन टेक्निक। उससे आप उसी समय निकाल के देख सकते हो आधा पौन घंटे के अंदर कि भाई निमाटोड का क्या स्टेटस है। बट फॉर दिस मेथड दिस इज द लिमिटेशन, यू हैव टू वेट फॉर 24 आवर्स। एक दूसरा बहुत बड़ा लिमिटेशन है इसके साथ में, यू कैन ओनली गेट द लाइव निमाटोड्स, आप डेड निमाटोड नहीं निकाल सकते हैं। या इनएक्टिव निमाटोड की स्टेज है वो भी आप नहीं निकाल सकते, क्यों? क्योंकि वो तो सॉइल के ऊपर ही रहेगा, इनएक्टिव है वो नीचे आ ही नहीं सकता। ओनली लाइव निमाटोड्स, ओनली द लाइव निमाटोड्स यू कैन गेट बाय दिस मेथड। तो बहुत बार क्या होता है, फैलो सॉइल है आपकी, लैंड पूरी फैलो है और आपको स्टेटस देखना है कि निमाटोड का स्टेटस क्या है। आपको उसके ऊपर पोली हाउस लगाना है या उसके अंदर कोई क्रॉप कल्टिवेशन करनी है, आपको उसका हिस्ट्री नहीं पता है। आप सॉइल सैंपल लेके आए, आपने इसके अंदर लगाया, ड्राई फील्ड है
और हो सकता है निमाटोड क्यूसेंट स्टेज में हो, निमाटोड उसमें इनएक्टिव स्टेज में हो, आपने लगा दिया, पता चला निमाटोड बिल्कुल नहीं आया, आपने बोला निमाटोड फ्री है, वेन एवर यू ग्रो विद दी क्रॉप आप लगाओगे उसके बाद में निमाटोड एक्टिव हो गया, आपने बोला हमारे तो जीरो निमाटोड की पॉपुलेशन से, ये कैसे हुआ? तो दिस इज द लिमिटेशन ऑफ दिस पर्टिकुलर मैथड। आपको लाइव निमाटोड उस समय कितना है वो मिल सकता है आपको, इनएक्टिव निमाटोड आपको नहीं मिलेगा, स्पेशली सिस्ट निमाटोड, आपको सिस्ट निकालनी है फीमेल, दे आर फ्लोटिंग ऑन द वाटर, तो वो तो इसके अंदर कभी आ ही नहीं सकता है, ओके? तो इट इज ऑल्सो इनएक्टिव स्टेज, सो सिस्ट निमाटोड इससे आप नहीं निकाल सकते, इससे ओनली एक्टिव निमाटोड्स निकाल सकते हैं। इन क्रिकोनिमेटेड्स जो निमाटोड्स हैं, दे हैविंग दी क्यूटिकल्स हैविंग सम स्केल्स एंड स्पाइंस, इन दिस फॉर दीज निमाटोड इट दिस मैथड इज नॉट अप्रोप्रिएट बिकॉज द स्केल्स और स्पाइंस से वो टिश्यू पेपर के अंदर फंस जाते हैं बहुत बार, तो उसको निकालने के लिए मैथड ठीक नहीं है, उसके लिए फिर आप सेंट्रीफ्यूगेशन फ्लोटेशन टेक्निक में जाते हैं, दैट विल बी मोर इफेक्टिव मैथड फॉर द एक्सट्रैक्शन ऑफ दी क्रिकोनिमेटेड्स निमाटोड्स। वन मोर थिंग, मैनी पीपल्स आर यूजिंग कॉप सीविंग डिकेंडिंग टेक्निक एंड वट एवर द कैच और वट एवर दी सस्पेंशन गेट फ्रॉम दी सेंट्रीफ्यूगेशन फ्लोटेशन टेक्निक दे कैन अरे सॉरी दी कॉप सीविंग एंड डिकेंडिंग टेक्निक दे आर यूजिंग दी देर आफ्टर दे आर यूजिंग दी बेरमैन फनल टेक्निक। मीन्स उसके अंदर जब कॉप सीविंग डिकेंडिंग टेक्निक से हम निमाटोड को एक्सट्रैक्ट करते हैं, उसके बाद में जो निमाटोड का जो सस्पेंशन मिलता है उसके अंदर बहुत सारा डर्टी मटेरियल भी होता है, सॉइल पार्टिकल्स भी होते हैं, तो उसको सेपरेट करने के लिए सेंट्रीफ्यूगेशन में टेक्निक में जाना होता है, ठीक है? तो सेंट्रीफ्यूगेशन अगर किसी के पास में नहीं है तो वो लोग फिर बेरमैन फनल टेक्निक पे भी जाते हैं, बट उसमें भी कंडीशन वही रहेगी कि आपको इनएक्टिव स्टेज की निमाटोड नहीं मिलेंगे आपको, यू कैन गेट ओनली द लाइव निमाटोड पॉपुलेशन बाय दिस मेथड। तो ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से निमाटोड्स जो है, फर्स्ट तो निमाटोड्स वाटर की तरफ अट्रैक्ट होता है तो टूवर्ड्स दी वाटर वो अट्रैक्ट होकर जाएगा, और सेकेंड थिंग ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से नीचे सेटल डाउन हो जाएगा। तो अब हम इसको लाइव करके देखते हैं मॉडिफाइड ट्री मेथड को, ठीक है? ये मेथड आपको बता ही दिया, इसके अंदर यही मेथड जो तरीका है, सभी स्टूडेंट देख लें, आईडी के अंदर मैं रखूंगा इसको, ओके? बेरमैन फनल टेक्निक, फनल इटसेल्फ मैं रखता हूँ आईडी के लिए, तो आपको यूज लिखना होगा फनल, यूज क्या है कि इट इज यूज फॉर द बेरमैन फनल टेक्निक फॉर एक्सट्रैक्शन ऑफ निमाटोड, फॉर एक्सट्रैक्शन ऑफ निमाटोड्स, ओके? वाइल्ड द रबर ट्यूब क्लैंप एंड स्टैंड, बेरमैन फनल टेक्निक स्टैंड, ओके? एल्यूमिनियम वायर गज, ओके? इसको भी रख सकते हैं आईडी के अंदर। देर आफ्टर टिश्यू पेपर, मॉडिफाइड ट्रे फॉर एक्सट्रैक्शन ऑफ निमाटोड, ओके? अब हम एक सैंपल मॉडिफाइड ट्रे मेथड में कैसे रखते हैं उसको देखते हैं लाइव, ठीक है? आप लोग भी अपने घर पे कर सकते हो निमाटोड, अगर आपको लगता है कि निमाटोड सॉइल में से निकालना है तो इट इज़ वेरी सिंपल टेक्निक, आपके पास में कुछ भी नहीं है ये, तब भी आप निमाटोड को अपने घर पे निकाल के फिर उसको आप कंसंट्रेट करके आप कहीं पे भी सैंपल भेज सकते हो, बहुत इजी तरीका है, आप उसको किल भी कर सकते हो, और कुछ फिक्सेटिव अगर आपके पास में है फॉर्मेल्डिहाइड वगैरह तो आप उसको फिक्स करके भी भेज सकते हो कहीं पे भी सैंपल, उसके लिए भी मैं थोड़ा सा बताया था, उसके बाद में हम इसको बताएंगे आपको लाइव। सपोज आपके घर में आपको चाय का कप मिल सकता है बहुत इजीली, ठीक है? अगर आपके घर में चाय का कप है और चाय छालने की छलनी आपके घर में है, ठीक है, तो आप उसके अंदर सॉइल भर के, अगर छलनी बहुत बारीक है तो आप डायरेक्ट सॉइल रख सकते हो, अदरवाइज कोई टिश्यू पेपर है अगर अवेलेबल तो ठीक है, टिश्यू पेपर नहीं है तो फेशियल पेपर जो आता है वो रख सकते हो आप, वो भी नहीं है तो कॉटन का कोई भी क्लोथ है वो रख सकते हो आप, इसके अंदर नीचे एक लेयर रख सकते हो, उसके अंदर सॉइल भर सकते हो और फिर इसको फिल कर सकते हो वाटर से, पानी से भर सकते हो इसको, ठीक है? पानी से भर दिया, 24 आवर्स तक वेट किया और उसके बाद में आप देखोगे तो निमाटोड सब नीचे सेटल डाउन हो जाएंगे। अब आपको क्या करना है, इसका ऊपर का जो पानी है उसको कम करना है, इसको कंसनट्रेट करना है, ठीक है? तो बाय द हेल्प ऑफ, अगर आपके घर में कोई अगर जो सिंपल सी एक वाटर होती है वैक्यूम करके आप निकालना चाहें उस तरीके से करना चाहो तो ठीक है, अदरवाइज धीरे धीरे ऊपर का पानी आप खाली कर दीजिए तो नीचे का जो वाटर होगा उसके अंदर सारे निमाटोड होंगे, वो कंसनट्रेट 10-20 ml का जो पानी है उसको आप किसी वॉयल में पैक करके भेज सकते हो। उसको किल करना है तो उसके अंदर सिमिलर अमाउंट का जो है, आप 10 ml अगर आपका सस्पेंशन है उसमें 10 ml और गर्म पानी ऐड कर दीजिए, निमाटोड किल हो जाएगा। फिर उसके अंदर आप 4% के हिसाब से उसके अंदर फॉर्मेल्डिहाइड ऐड कर दीजिए तो वो
फिक्स हो जाएगा, फिक्स मीन्स प्रिजर्व हो जाएगा। देन उसके बाद में आप उसको अगेन कंसंट्रेट करिए, फिर उसको आप कहीं पे भी भेज सकते हो सैंपल को आइडेंटिफाइड करने के लिए कि भाई नेमाटोड की क्या कंडीशन है। इससे पहले मैंने दो वीडियो आपके साथ शेयर किए थे जिसके अंदर सैंपल कैसे लेना है, किस जगह से सैंपल लेना है, वो आप सबने देख लिया होगा। एक एक्वेटेंस विद दी माइक्रोस्कोप है, वो भी मैंने आपको भेज दिया था, उसका डायग्राम बनाना है आपको और किस तरीके से माइक्रोस्कोप का क्या यूज़ होता है वो भी हमने कर लिया है। आज हमने ये बेयरमैन फनल टेक्निक एक्सट्रैक्शन ऑफ नेमाटोड, सबसे पहले माइक्रोस्कोप समझा, उसके बाद में हमने सैंपल लेने का तरीका समझा कि हाउ टू कलेक्ट दिस सैंपल फ्रॉम दी फील्ड। फील्ड से हमने सैंपल कलेक्ट करके लेके आए, अब सैंपल कलेक्ट करके लेके आए तो अब उसमें से नेमाटोड आइसोलेट कैसे करना है, नेमाटोड को आइसोलेट कैसे करना है। सॉइल है उसके अंदर नेमाटोड है, नेमाटोड आर सॉफ्ट बॉडीड, सॉइल में से कैसे निकालेंगे, दे आर अनसीन एंड एनिमीज, सो हम इसको देख भी नहीं सकते, अनसीन एनिमल्स आर देयर, तो अनसीन एनिमल्स को आप कैसे देखोगे, विदाउट माइक्रोस्कोप यू कैन नॉट सी द नेमाटोड्स। तो उसको हमने क्या किया, बिकॉज नेमाटोड्स आर द बॉडी इज सॉफ्ट मीन्स वाटरी बॉडी है, सो हम पानी की सहायता से ही उसको अलग कर सकते हैं। ओके दूसरा कोई मेथड नहीं है, हर मेथड में वाटर ही आएगा, पानी के साथ ही नेमाटोड को हम अलग कर सकते हैं। एक बहुत अच्छा मेथड है कॉप सीविंग एंड डिकेंडिंग टेक्निक, जिसमें डिफरेंट सीव्स को हम काम में लेंगे, नेक्स्ट में हम वो कॉप सीविंग डिकेंडिंग टेक्निक को समझेंगे। इसमें इस टाइप की सीव्स होती हैं, उसमें सीव में से हम डिफरेंट सीव में से उसको सीव आउट करेंगे, घोल बनाएंगे, बहुत सिंपल टेक्निक है, उसमें भी कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है। मिट्टी पानी दोनों को घोला, घोलने के बाद उसको छाना, डिकेंड किया, फिर उसको सीव आउट किया, ठीक है, जो हैवी पार्टिकल है वो सेटल डाउन हो जाएंगे और बाकी को हम उसके अंदर से सीव आउट कर लेंगे। तो डिफरेंट साइज की नेमाटोड डिफरेंट साइज की सीव के ऊपर कलेक्ट हो जाएंगे। ओके सो वो मेथड हम नेक्स्ट टाइम करेंगे, आज जो है लाइव समझते हैं हम किस तरीके से मॉडिफाइड ट्रे मेथड लगाना है। ठीक है, हमारी लैब में इस मेथड को हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, बहुत ईजी मेथड है और ईजीली आप जो है बहुत सारे सैंपल एक साथ लगा भी सकते हो। ठीक है, जस्ट अ मिनट, ओके आई थिंक अब आप इसको देख पा रहे होंगे। सो दिस इज दी ट्रे, ट्रे के अंदर हमें क्या करना है, ये इस तरीके से एल्यूमिनियम वायर का उसको रखना है, ये हल्का सा मोल्ड है आप देखिए थोड़ा सा मुड़ा हुआ है, घुमाव है इसके अंदर, सो दैट इट विल बी जो है अच्छे से इसमें सेट हो जाएगा। अब हमें टिश्यू पेपर लेना है, ठीक है, इस तरीके का टिश्यू पेपर है, आप एक डबल लेयर टिश्यू पेपर आपको लेना है, ठीक है, इस तरीके से इसमें डबल लेयर होती है टिश्यू पेपर की। ओके तो इस टिश्यू पेपर को आपके लिए मैंने अलग से निकाला है, इस टिश्यू पेपर को आपने इसमें रख दिया, ठीक है। अब इसके ऊपर हमें सॉइल रखनी है, कितनी सॉइल रखनी है, तो 200 सीसी सॉइल, सपोज ये हमारा सैंपल है, ठीक है, ये सॉइल सैंपल हम कहाँ से लेके आए, फील्ड से लेके आए, इसको मिक्स करना है अच्छे से, अगर कोई स्टोन है तो उसको बाहर निकालना है, सपोज ये स्टोन मिल गया मुझे तो इसको मैंने बाहर निकाल दिया, ठीक है, इसको अच्छे से मिक्स करना है। ये 100 ml का बीकर है, इट इज़ 100 ml बीकर, ठीक है, तो 100 cc सॉइल लेना है, तो एक बार इसको बोल दिया cc, इट मीन्स क्यूबिक सेंटीमीटर। ओके तो हमने इसको, क्योंकि सॉइल जो है वो उसको वेट करके नहीं लेंगे हम, वो वेट बाय इसका हम क्या है, सॉइल जो है उसके अंदर पोरोसिटी भी तो होती है, तो उस वजह से क्या करते हैं हम इसको, ये 100 cc हो गया। ओके अब इस 100 cc सॉइल को हम क्या करेंगे, जो हमने टिश्यू पेपर लिया है उस पर डाल दिया आपने 100 cc सॉइल, ठीक है, अब 200 cc आइडियल है, इंडिया में